सुबह सुबह मम्मी बोली चाय पियोगी? मैंने बोला नहीं मम्मी, आज देसी एनर्जी ड्रिंक बनेगा। मैंने सट्टू डाल दिया। अब आता है असली तड़का। नमक, काला नमक, जीरा, मिर्च और प्याज थोड़ा ज्यादा क्योंकि मूड दिखा है। नींबू निचोड़ा, मिक्स किया फुल स्टाइल में। पानी डाल रही हूँ, ऐसे नहीं स्टाइल में। इतना पानी की पड़ोसी बोले टैंक भर रही हो क्या? अब मैं सत्तू को मिक्स कर रही हूँ। ध्यान से देखना बॉस। मिर्च प्याज सबको घुमा रही हूँ। अब आता फाइनल ट्रांसफर सीन। ग्लास में डाल रही हूँ, ध्यान से देखो। और अब सबसे इम्पोर्टेंट लास्ट का तड़का, ऊपर से भुना जीरा और जंजीरा। अरे भागो नहीं, पी के जाओ।